तो हेलो भाई, राम राम, कैसे हो? आशा है सभी अच्छे होंगे। तो भाई आज थोड़ा लेट हो गया वीडियो बनाने में। और काफ़ी भाइयों के कमेंट भी आए थे, उनका भी जवाब नहीं दे पाया। आज कमेंट बहुत सारे थे, मैंने देखा तो। और कुछ भाइयों के कमेंट लिए हैं, तो धीरे धीरे भाई सबके कमेंट लिए जाएंगे। और मैं ट्रीटमेंट की बात करूं तो जी लैब फार्मेसी मिनोक्सिडिल 5% जिसका ट्रीटमेंट चल रहा है मेरे पे। और भाई यूज करते हो चुके हैं 84 दिन, आज है 85वां दिन। और 85वें दिन की अगर मैं बात करूं तो भाई रोलर घुमाना भी मैंने शुरू कर रखा है इस समय। और मिनोक्सिडिल तो मैं यूज कर ही रहा हूं। और रिजल्ट की अगर मैं बात करूं तो पहले से स्थिति ख़राब हो चुकी है, लेकिन भाई थोड़े थोड़े जो बाल हैं वो नज़र आने लगे हैं हल्के से। मतलब नज़र क्या, जब मैं हाथ घुमाता हूँ सर पे तो वो महसूस होता है कि हाँ भाई नए बाल निकले हैं। और अगर परसेंटेज में बात करूं तो टोटल 100 में से 10% रिजल्ट मुझे इस समय दिखने लगा है। जो छोटे बाल हैं वो बढ़ नहीं रहे हैं बिल्कुल भी। और कोई भाई से यूज करने की सोच रहा हो तो रुक जाना बिल्कुल। और कोई यूज कर रहा हो मेरी वजह से तो भाई मेरी वजह से कोई यूज़ मत करना, डॉक्टर की सलाह लेके तब यूज करना। और कुछ भाइयों के कमेंट हैं, चलते हैं अब कमेंट की तरफ। सवाल हैं कुछ भाइयों के, और कुछ भाइयों ने सजेशन दिए हैं बहुत अच्छे अच्छे। तो वीडियो पूरी देख कर जाना। और भाई जो लोग रेगुलर वीडियो देख रहे हैं और लाइक कर रहे हैं उनका धन्यवाद। बाकी जो भाई देख रहे हैं लाइक नहीं कर रहे, तो एक बार लाइक कर दिया करो, कुछ नहीं बिगड़ता भाई आपका। तो एक भाई और है, उसने भी मुझे एक नया तेल जो है सजेस्ट करा है, और उसको भी मंगाते हैं, देखो अगर आप आता है तो चलते हैं कमेंट की तरफ। तो भाई पहला कमेंट जो है देसी छोरे ने किया है। तो भाई का कमेंट है, बोल रहे हैं भाई मोर एफ लगाओ या मोर एफ एक्वा लगाओ, बेस्ट रिजल्ट चाहिए। तो ये जी लैब बकवास है, मैं 3 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, कोई रिजल्ट नहीं आया, बेबी हेयर ग्रोथ नहीं हुए, इसमें अल्कोहल ज़्यादा है। बट मैं तो चेंज कर दिया, अब मोर एफ पर बेस्ट है। तो कमेंट पर रिप्लाई किया है, राधे राधे के नाम से चैनल होगा शायद इनका, आईडी है। तो भाई बोल रहे हैं कि मोर ऑफ एको फ्लोट है, मैंने यूज की, आधी बोतल दी, मिनट ऑफ एल्कोहल फ्री अच्छी। एंड यू कौन सी यूज कर रहे हो, अल्कोहल या अल्कोहल फ्री? तो एक और भाई का रिप्लाई है, वो भाई पूछ रहा है कि ब्रो मोर एफ एक्वा मिनोक्सिडिल से कोई रिजल्ट मिला आपको? और मिनटॉप में फिनास्टेरॉइड नहीं है, सिर्फ मिनोक्सिडिल से अल्ट्रा इफेक्टिव है क्या? तो भाई जैसा कि आपने देखा कि देसी छोरा कमेंट कर रहा है कि भाई 3 महीने से मैंने यूज किया जी लैब को, लेकिन कोई लाभ नहीं मिला, और उसने बंद करके मोर एफ का कोई यूज कर रहा है। तो भाई आप कब से यूज कर रहे हो? भाई का कमेंट है कि आपको लाभ मिल रहा है या नहीं। और दूसरा एक भाई का कमेंट है कि आपकी बोतल में कितना मिनोक्सिडिल निकला, भाई ने मंगाई थी तो उसकी आधी बोतल आया केवल। क्या आपकी भी आधी बोतल निकला था या भाई के साथ स्कैम हो गया? तो कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो पे भाई। तो एक और कमेंट है भाई, दिव्य ज्योति कलीता ऐसे ही कुछ करके, मैं पढ़ नहीं पा रहा नाम। तो बोल रहे हैं कि 3 महीने में क्या ही होगा, एटलीस्ट 6 से 8 महीने कंसिस्टेंसी चाहिए। तो उस पर अपने रविंद्र भाई का बहुत ही बढ़िया कमेंट है, बोल रहे हैं कि भाई इसका 10 साल में भी कुछ नहीं होने वाला, सर पे 100 बाल दिख रहे हैं, सारे हेयर फॉलिक टोटली ब्लड है, बंदा फिर भी समझ नहीं रहा, इसको ट्रांसप्लांट होगा। तो भाई ऐसा मत बोलो यार, 10 साल में भी नहीं दिखेंगे। देखो कोशिश करते हैं, 3 महीने हो गए और 2-3 महीने यूज करेंगे, नहीं दिखेंगे तो फिर उस तरह घुमा कर रखेंगे बिल्कुल, बी प्राक की तरह, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। तो देसी चोरा भाई बोल रहा है कि इससे अच्छा है भाई जीएफसी ले लो, मंथ में एक बार बस। तो भाई जीएफसी क्या होता है मैं समझा नहीं, आप जो है विस्तार समझाओ, या फिर मैं इसे एआई से सर्च करके देखता हूँ क्या होता है। अगर सही होगा, सुटेबल होगा तो कोशिश करेंगे लेने की, और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ तो। और अगर कोई दिक्कत होती है तो भाई बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे। वीडियो कैसी लगी भाई कमेंट करके बताना, और अच्छी लगी हो तो लाइक कर दिया करो भाई। कमेंट करते हैं आप लोग, बहुत अच्छा लगता है। असल में जब आप लोग कमेंट करते हैं तो लगता है कि मैं आपसे ही बात कर रहा हूँ, आपसे ही कनेक्ट कर पा रहा हूँ सही से। और सही बताऊँ तो कुछ लोग ऐसे हैं, उनका कमेंट आता है तो लगता है कि भाई बहुत सालों से जान रहे हैं, मिले हैं, दोस्त हैं, और बस ऐसे ही कट रहा है जीवन भाई, और क्या ही बच रहा है जीवन में। तो कमेंट किया करो भाई, और इससे जो है अपने कनेक्शन बनते हैं अच्छे। तो भाई अंत में सभी भाइयों को राम राम, कल मिलेंगे अगली वीडियो में।